चढ़ते उतरते समय सावधान रहे शांति बनाए रखे चोरों से सावधान और धूम्रपान करना वर्जित है तो लखेलु धूम्रपान करना वर्जित है मनुष्य स्वयं को समझता है गुणों की खान समझता है साचो जवाब एस त्रन सज्जन शब्द का अर्थ है तो भला आदमी सज्जन का अर्थ भला आदमी चार असमान आचरण करने वाले हंसी के पात्र बनते हैं अनादर के पात्र बनते हैं आदर के पात्र बनते हैं अनुकरण के पात्र बनते हैं तो अहिया हंसी के पात्र बनते हैं अथवा अनादर के पात्र बनते हैं ये लखी सक पांच हमारे व्यवहार में क्या होना चाहिए तो विनम्रता होनी चाहिए छह मनुष्य को अभिमान है अपने गुणों पर अपने परिवार पर अपने कर्मों पर अपने धन पर तो अपने गुणों पर सात जो लोग आदर्शों को अपनाते नहीं उनका खर्च क्या अच्छा नहीं होता आचरण नहीं अच्छा होता आठ कथनी और करनी में सदैव समानता रखनी चाहिए प्रश्न नंबर बे परिच्छेद को ध्यान से पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए अहेलो फकर वाँचवा समझवा आधार नीचे आप प्रश्नों जवाब लखवा प्रश्न एक जीवन में समय का महत्व क्यों है जवाब में लखीशु जीवन में समय का महत्व इसीलिए है क्योंकि कार्य की सफलता और सुंदरता तभी है जब वह उचित समय पर किया जाए बे, खेत का रखवाला उपहास का पात्र क्यों बनता है जवाब में लखीशु खेत का रखवाला उपहास का पात्र इसलिए बनता है क्योंकि वह चिड़ियों के द्वारा खेत चुगलिए जाने के बाद उसकी सुरक्षा की व्यवस्था करता है गौरव कब माना जा सकता है? गौरव तभी माना जा सकता है जब कार्य समय पर और लाभकारी रूप से किया जाए उसका उचित परिणाम मिल सके चार गद्यांश का मुख्य भाव क्या है हर कार्य का मूल्य और सुंदरता तभी है जब वह समय पर किया जाए समय के बाद किया गया निष्फल प्रयास व्यर्थ हो सकता है प्रश्न नंबर त्रन

ताजी हवा और हरियाली से मानसिक तनाव कम होता है व्यायाम भी हो जाता है बे ईश्वर ने मनुष्यों को किन गुणों से संवारा है जवाब में लखीशु ईश्वर ने मनुष्य को बुद्धि विवेक करुणा संवेदना सृजनशीलता जैसे गुणों से सहारा है त्रण बारिश के मौसम में पौधे लगाने से क्या फायदा होता है जवाब में लखी बारिश के मौसम में पौधे लगाने से जड़ें अच्छी तरह से जमती है पौधों को पर्याप्त पानी मिलता है जल्दी बढ़ते हैं पर्यावरण भी हरा भरा और स्वस्थ रहता है क्या सिखाया था जवाब में लिखी शिकाय बिल भरने के लिए कतार में खड़े न रहने वाले सज्जन ने अपने, अपने पोते को सिखाया था कि कोई भी काम कभी गलत ढंग से नहीं करना चाहिए पांच मकान मालिक क्यों हंसने लगा मकान मालिक किराएदार के बेटे से यह सुनकर हंसने लगा कि पिताजी कहते हैं कि घर पे नहीं है दुकानदार ने अपने बेटे के प्रति क्या पक्षपात किया जवाब म लखीशु दुकानदार ने ग्राहक को दुकान के सामने स्कूटर खड़ा करने से रोका पर अपने बेटे को नहीं सात आप किन किन जगहों पर कतार में खड़े रहते हैं जवाब में लखी सका बैंक या एटीएम सिनेमा घर सिनेमाघर सरकारी कार्यालय अस्पताल दुकानों रेलवे स्टेशन बस स्टेशन या सुपर मार्केट में खरीदारी करते समय हम कतार में खड़े रहते हैं आठ हम हसी के पात्र कब बनते हैं? जवाब में लखी सकाए कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्शों की बातें तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं इस प्रकार का आचरण अच्छा नहीं होता ऐसा आचरण करने वालों को भी सम्मान नहीं मिलता है બે હસી કે પાત્ર લખી શકાય ફૂલ સબકો અચ્છે લખતે હે તમે આપેલા વાક્ય સિવાય અન્ય વાક્ય પણ લખી શકો છો બે અલ્પ વિરામ એક દિન કી બાત હે અહીંયા અલ્પ વિરામ ઉપયોગ થયો છે બે જલ બીજલી કે બિલ જમા કરના નિષેધ છે અવતરણ ચિહ્ન તમે જોઈ શકો છો અહીંયા આપેલું છે અવતરણ ચિહ્ન પાંચ પ્રશ્ન સૂચક ચિહ્ન તુમ કહા જાવે તો અહીંયા પ્રશ્ન ચિહ્ન છે આવી રીતે તમે જે વાક્યની અંદર જે ચિહ્નનો ઉપયોગ કહેવામાં આવ્યો છે તેવા વાક્ય આપણે શોધીને લખવાના છે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર પાંચ બ નીચે દીએ ગયે વાક્યો મેસેજ સહી સ્થાન પર ઉચિત વિરામ ચિહ્ન લગા કર ફિરસે લીખીએ યોગ્ય વિરામ ચિહ્ન લગાવી અને ફરીથી લખવાનું છે મોહનને બચ્ચો કે લીએ સેબ કેલે આમ અમૃત આદિ ખરીદે અહીંયા અલ્પ વિરામ મૂકેલા છે જે તમે જોઈ શકો છો ત્યારબાદ બીજું છે મેના પ્રતિદિન વિદ્યાલય જાતી હૈ અહીંયા અલ્પ વિરામ છે ત્રીજું છે પૃથ્વીરાજ ને કહા મેં તુમારી રક્ષા કરુંગા અહીંયા છે અલ્પવિરામ મૂક્યો છે અને અહીંયા અવતરણ ચિહ્ન મૂકી અને વાક્ય લખવાનું છે ત્યારબાદ ચોથું છે ખૂબ પરિશ્રમ કરો પરીક્ષા સિરપે આ ગઈ અને અહીંયા અલ્પવિરામ મૂકેલું છે પાંચ રાધાકૃષ્ણ નાચ રહે રાધાકૃષ્ણ નાચ રહે છ ક્યાં તમે અપના ગૃહ કાર્ય પૂરા કરી લીયા અહીંયા છે એ પ્રશ્નાર્થ ચિહ્ન મૂકવાનું છે આ રીતે તમે યોગ્ય વિરામ ચિહ્નનો ઉપયોગ કરી વાક્ય ફરીવાર લખવાનું છે પ્રશ્ન નંબર 6 શબ્દો કો ઉચિત ક્રમ મે રખ કર અર્થપૂર્ણ વાક્ય લખીએ અહીંયા શબ્દ છે આડાવાળા થઈ ગયા છે તે આડાવાળા શબ્દને યોગ્ય ક્રમમાં ગોઠવી અર્થપૂર્ણ વાક્ય લખવાનું છે પહેલું વાક્ય લખી શકાય મુજે વર્ષા મે બીગના અચ્છા લગતા હે બીજો વાક્ય થશે પંખ સે કુછ નહીં હોતા ઉડાન હોંસલો સે હોતી હૈ तीजु वक्य थे परिश्रम से सफलता का चिराग जलता है चौथा वक्य थे अनुभव ही जगत में सर्वश्रेष्ठ शिक्षक है बाद प्रश्न नंबर सात पुस्तकालय का उपयोग करके कहावतों का अर्थ लिखिए पहलू छे छोटा मुंह बड़ी बात अर्थ दशे अपनी हैसियत से बढ़कर बात करना या डिंगे मारना बीजू छे एक पंथ दो काज तो एक ही प्रयास से दो काम पूरे करना या दो उद्देश्य को एक साथ से

बहरा सो गहरा किसी बात या व्यक्ति का रहस्यमय या बहुत गहरा होना जिसे समझना मुश्किल हो सात जैसा बोगे ऐसा काटोगे जैसे कर्म करोगे वैसे ही फल मिलेगा प्रश्न नंबर आठ संज्ञाओं को जाति वाचक भाववाचक और समूहवाचक में वर्गीकरण कीजिए अंश मेटी संज्ञाओ एटले के शब्द आप તેને આપણે જાતિવાચક ભાવવાચક અને સમૂહવાચકમાં વર્ગીકરણ કરવાનું છે જાતિવાચકમાં નદી બાજાર મનુષ્ય ખીડકી ભાવવાચકમાં બચપન સુંદરતા લંબાઈ મીઠાશ સમૂહવાચકમાં ભીડ સેના ગુચ્છા ઝુંડ આવી રીતે તમે લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ બ રેખાંકિત સંજ્ઞા કે પ્રકાર લિખીએ એક ફૂલો કા ગુલદસ્તા સુંદર હે અહીંયા ગુલદસ્તા એ સમૂહવાચક સંજ્ઞા છે બીજું પુસ્તક સે હમે જ્ઞાન મિલતા હૈ पुस्तक जातिवाचक है 3 परिश्रम सफलता की कुंजी है सफलता भाववाचक है 4 जानवर जंगल में रहते हैं जानवर जातिवाचक है 5 यश बुद्धिमानी से जवाब देता है बुद्धिमानी भाववाचक है 6 सारे जनसमूह में खुशी की लहर दौड़ पड़ी यहां जनसमूह ए समूहवाचक संज्ञा है ત્યાર बाद प्रश्न नंबर 9 कहावतों के अर्थ उचित विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए 1 गुरु गुड़ चेला चीनी तो गुरु की योग्यता चेले से बढ़ जाना बे जान है तो जहान है जान बचाना प्रथम कर्तव्य है चिराग तले अंधेरा तो गुणी के घर अवगुणी चार जैसी करनी वैसी बरनी कर्म का फल पाना पांच नेकी और पूछ पुछ तो भलाई करने के लिए किसी से क्या पूछना प्रश्न नंबर दस अपनी राय लिखिए एक दुकानदार की जगह आप होते तो अपने बेटे को स्कूटर पार्क कर, करने देते क्यों जवाब में यदि मैं दुकानदार की जगह होता तो अपने बेटे को स्कूटर पार्क करने देता बशर्ते वह सही जगह पर और व्यवस्थित तरीके से पार्क करे ताकि ग्राहकों या अन्य लोगों को कोई असुविधा न हो यदि पार्किंग से किसी को असुविधा होती तो मैं उसे मना करता क्योंकि व्यवसाय में ग्राहकों की सुविधा सर्वोपरि है आपके पिताजी जूठा बहाना बनाने को कहे तो आप क्या करोगे क्यों जवाब लखी सका यदि मेरे पिताजी झूठा बहाना बनाने को कहे तो मैं उन्हें विनम्रता पूर्वक मना करूंगा और उन्हें सत्य बोलने के लिए प्रेरित करूंगा झूठ बोलना अनैतिक है इससे विश्वास टूटता है चाहे वह कितना भी छोटा क्यों न हो ईमानदारी हमेशा सर्वोत्तम नीति है त्रन तकनीकी के ज्यादा प्रयोग से लाभ या हानि तकनीकी के ज्यादा प्रयोग से लाभ और हानि दोनों हो सकते हैं लाभ में लखी सकाए जानकारी तक आसान पहुंची सकते हैं संचार में सुधार कार्यक्षमता में वृद्धि नए अवसर हानि में सामाजिक अलगाव स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं गोपनीयता का उल्लंघन साइबर सुरक्षा जोखिम और वास्तविक दुनिया से दूरी चार यदि आपको रुपयों से बड़ा बटुआ मिल जाए तो आप क्या करोगे यदि मुझे रुपयों से बड़ा बटुआ मिल जाए तो मैं सबसे पहले उसके मालिक का पता लगाने की कोशिश करूंगा मैं बटुआ में कोई पहचान पत्र या संपर्क जानकारी ढूंढूंगा यदि मालिक का पता न चले तो मैं उसे पुलिस स्टेशन या किसी विश्वसनीय प्राधिकारी को सौंप दूंगा ताकि वह उसके असली मालिक तक पहुंचा सके त्यार बाद प्रश्न नंबर अग्न कौन किसे कहता है लिखिए पहलू पूजा के लिए फूल तोड़ रहा हूँ यह वाक्य तख्ती लगाने वाला सज्जन लोगों से कहता है बे भाई साहब बस में सिगरेट पीना मना है यह वाक्य एक यात्री बस कंडक्टर और ड्राइवर से कहता है तुम्हारे पिताजी से कहो कि मैं दुकान का किराया लेने आया हूँ यह वाक्य मकान मालिक बच्चे से कहता है चार वह तो मेरा बेटा है यह वाक्य दुकानदार सज्जन से कहता है दादाजी लाइन में लगी ना यह वाक्य पोता दादाजी से कहता है इतना कीजिए भिन्न भिन्न स्थानों में लिखी सूचनाओं का अनुवाद हिंदी में कीजिए कथनी और करनी में अंतर

વિદ્યાર્થી મિત્રો આપેલા વિડીયોની જો તમારે પીડીએફની જરૂર હોય તો તમે આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પરથી મેળવી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતા વિવિધ વિષય ખુલશે વિષય ઉપર ક્લિક કરતાં તેની અંદર આવતા પાઠ ખુલશે તેની અંદરથી તમે પાઠ્યપુસ્તક પણ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તેની અંદર આપેલા પાઠમાં ક્લિક કરતાં તમે પાઠની પીડીએફ સ્વાધ્યાયની પીડીએફ સ્વાધ્યયન પોથીની પીડીએફ પાઠના વિવિધ વિડીયો સ્વાધ્યાયના વિડીયોઝ સ્વાધન પોથીના વિડીયોઝ બધું જોઈ શકો છો અને ડાઉનલોડ પણ માત્ર એક ક્લિકમાં કરી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપને સપોર્ટ કરજો ડાઉનલોડ કરજો